अरे भाई, मेरा साइकिल का मडगार्ड इतना आवाज़ क्यों करता है यार? इसका क्या सलूशन रहेगा? कहाँ से आवाज़ आ रहा है? ये तो अजीब बात है यार। साइकिलिंग पे कहीं पर भी निकलते हैं ना, साउंड आता है तो बहुत ज़्यादा बेकार लगता है। ओहो, फ्रंट मडगार्ड से आ रहा, पीछे वाले मडगार्ड से नहीं, पीछे से नहीं आ रहा। अरे अच्छा, ये नट के पास से आ रहा है। नॉइज़ का प्रॉब्लम आता है ना तो बहुत ही ज़्यादा दिक्कत होता है। इसे ठीक तो करना पड़ेगा। चलो यार, ठीक करते हैं। अब कैसे होगा वो तो मिस्त्री के पास ले जाने के बाद ही पता चलेगा। अगर आप लोग का साइकिल में इस तरह का प्रॉब्लम हो रहा है, मडगार्ड से साउंड का प्रॉब्लम आ रहा है, नॉइज़ का प्रॉब्लम आ रहा है, तो ये प्रॉब्लम को आप इजीली अपने से ही ठीक कर लेंगे विदाउट शॉप, विदाउट मैकेनिक के पास ले जाए हुए। इसके रिलेटेड में बहुत सारे डियर सब्सक्राइब व्यूअर्स ने भी हमें कमेंट किए हैं कि राजू जी, मडगार्ड से जो आवाज़ आता है इसका सोल्यूशन क्या आएगा, इस पर आप एक वीडियो बना दें। और एक जगह साउंड का प्रॉब्लम, नॉइज़ का प्रॉब्लम नहीं आता साइकिल का मडगार्ड से, कई जगहों से आता है। तो आज हम आप लोग को इस वीडियो में अच्छे से दिखाएंगे भी और सलूशन भी बताएंगे और ठीक करके भी दिखाएंगे कैसे होगा। तो दोस्तों, फाइनली मडगार्ड का साउंड का प्रॉब्लम क्लियर हो चुका है। अब आवाज़ नहीं आ रहा, जैसा कि देख रहे हैं। ये देखिए जरा सा भी आवाज़ नहीं आ रहा। पीछे से तो नहीं था, पीछे वाला ठीक था, लेकिन आगे देखिए जरा सा भी आवाज़ नहीं आ रहा। मडगार्ड से एक साउंड का प्रॉब्लम यहाँ से आता है, नॉइज़ का प्रॉब्लम एक यहाँ से आता है और एक आपका यहाँ से आता है पीछे का मडगार्ड में, और एक आपका नीचे से आता है। तो नट लूज होने का वजह से ही आता है, वरना नहीं आता है। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट एक अनदर नॉलेजफुल वीडियो में। तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत। आप लोग अच्छे से समझ गए होंगे कि किस तरह से नॉइज़ को हटाना है, क्लियर करना है मडगार्ड का। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।